मैं उप्चुनाओ था और उप्चुनाओ की गिंती लगातार चल रही है समाजवादी पार्टी के जो केंडिडेट है सुधाकर सिंग वो लगातार बढ़ी बढ़त बनाये हुए और इस मुद्धे पर बात करने के लिए समाजवादी पार्टी के सीनियर लिडर सुरील साध् प्यार उससे ज़्यादा आसिरवाद वहां की समाजवादी पार्टी के प्रत्यासी को और पार्टी को दिया है यह जीत समाजवादी पार्टी की नीतियों की मानि अकलेस यादो जी की रणनीती की मानि स्विपाल जी की मेहनत की और समाजवादी पार्टी की एक-एक कारकर और मेहनत जो सेक्टर पे लगा रहा बूत पे लगा रहा जो नेता प्रचार करने गए और यह असली जीत घोसी की जनता की है घोसी की जनता ने बीजेपी के घमंड के खिलाब मद्दान किया है बीजेपी के भरस्टचार के खिलाब मद्दान किया है बढ़ती महंगाई के खि आप मद्दान किया है और ये घोसी की जनता ने संदेश दे दिया है कि घोसी का जो परणाम है ये 2024 के लोग सभा के लिए बानगी है जो माननी अखलेश यादो जी हमारे नेता लगातार कहते रहें कि बिजेपी के विजयरत को उत्तर प्रदेश रोकेगा उत्तर प्रदेश मे समाजवादी पार्टी रोकेगी अब तो तह हो गया जीतेगा तो इंडिया ही इंडिया को गाली देने वाले इंडिया से घ्रणा करने वाले इंडिया सब्द अपने मूँ से न कहने वाले लोगों को ये समझ में आ जाना चाहिए कि इंडिया ही जीतेगा 24 में इंडिया ही स आमिल नहीं होने देंगे देखे ओम प्रकास राजभर जी का हम बड़ा सम्मान करते हैं हमारा के उल एक ही सुझाओ है कि राजनीती में कभी ऐसे बड़ बोल नहीं बोलने चाहिए कि बाद में खुद को छिपाना पड़े अपना मूँ छिपाना पड़े सुबह से लेकर के सा समानित पतकार साथी उनको खोज रहें लेकिन हमने सुनाए कि वह मिले नहीं है अभी जब समाजवादी पार्टी के प्रत्यासी सुधाकर सिंग जीट जाएंगे तो मुझे लगता फिस सरकार उनको खोजेगी और खोज करके फिसायद मानी मुखवंती जी उनका बड़ा सम पाते हैं जो दल मन की बात करता हो समाजवादी पार्टी ने जंता की मन की बात सुनी है मज़े लगता है जंताने भी अपना फैसला दिया है जनता लोगतंत्र में भगवान होती है जनता जनारदन होती है जनता का फैंसला अंतिम फैंसला है और ये जनता ने जनादेश दे करके ये बता दिया है कि 2024 में उत्तर प्रदेश में 80 के सी सीटे समाजवादी पार्टी और गडबंदन इंडिया गडबंदन जीतने जा रहा है सुलील साजन जिनके साफतार पर कहना है कि 20-24 में होने वाले लोकसभा के एलक्षन पर इंडिया गडवंदन और समाजवादी पार्टी यूपी में 80 की 80 सीटे क्लीर स्वीप करने जा रही है कहब से सुभम के साथ संजय चोहान बार समझार लगड़